This is Durraiz Sabir from Mustaqab Furnitures. उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज हम लोग आपके लिए लाए हैं नहायत ही नफीस और लग्जरी चिनौती चूल्हा। अगर आप इसकी साइड प्रोफाइल की तरफ देखें तो ये एक बेल टावर शेप में डिजाइन किया गया है और नहायत ही प्रीमियम वुड में कार्व किया गया है, शीशम वुड में कार्व किया गया है। और उसकी अगर हम छत की तरफ जाते हैं तो इसकी बावलियां अगर आप देखें तो नहायत प्यारी नफासत से इसको कार्व किया गया है। इसके अलावा जब आप इसकी सीट की तरफ आते हैं तो सीट 2 पर्सन के लिए नहायत लग्जरी झूला प्रोवाइड करती है और बहुत ही प्यारा स्विंग है ये। अगर आपको इसकी तरह के कोई भी और स्विंग रिक्वायर्ड हो, कोई भी और चिनौती सामान आपको चाहिए हो, आपने इसको पॉलिश करवाना हो, तैयार करवाना हो, तो काइंडली हमारे से रब्ता कीजिए और हमें सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया।